Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Next topic is nature of bond linking monomers in a polymer. Means क्या क्या बॉन्ड्स प्रेजेंट होंगे, किस किस से मिलकर बनता है, तो उनके बीच में क्या बॉन्ड्स प्रेजेंट होंगे किसी भी मैक्रोमोलिक्यूल के या फिर पॉलीमर के बीच में. न्यूक्लिक एसिड एग्जिबिट करते हैं वैरायटी ऑफ सेकेंडरी स्ट्रक्चर. अगर हम उनमें बॉन्डिंग की देखें तो सबसे पहले आता है पेप्टाइड बॉन्ड. पेप्टाइड बॉन्ड किस में प्रेजेंट होता है? प्रोटीन्स में प्रेजेंट होता है. प्रोटीन्स कैसे बनते हैं? अमीनो एसिड्स की कॉम्बिनेशन से. अमीनो एसिड्स क्या बनाते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड्स. कैसे बनता है? ये एक अमीनो एसिड है और ये दूसरा अमीनो एसिड है. एक अमीनो एसिड का कार्बोक्सिल एंड से OH लिया है एंड दूसरे का अमीनो एंड से H लिया है. ये OH और H एलिमिनेट कर देगा वाटर बना के. इसे क्या बोलेंगे? डिहाइड्रेशन रिएक्शन. वाटर की एलिमिनेशन हो गई है एंड बॉन्ड क्या फॉर्म होगा? हम यहां पे देख सकते हैं CO बचा है, CO एक अमीनो एसिड का एंड दूसरे का क्या बचा है? NH. सो ये जो CONH बॉन्ड है, दिस इज पेप्टाइड बॉन्ड. नेक्स्ट ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड. बॉन्ड फॉर्म्ड बाय डिहाइड्रेशन. ये भी डिहाइड्रेशन से बनता है बिटवीन टू कार्बन एटम्स ऑफ टू एडजेसेंट मोनोसैकेराइड्स. अब ये एक मोनोसैकेराइड है और ये दूसरी शुगर है. इनमें डिहाइड्रेशन होगी. यू कैन सी OH फ्रॉम वन एंड H फ्रॉम अनदर. ये क्या करेंगे? कंबाइन करेंगे और वाटर की रिमूवल कर देंगे. वाटर की रिमूवल करेंगे. इसमें क्या प्रेजेंट है? यू कैन सी H बचा है फ्रॉम फर्स्ट कार्बन एंड सेकेंड कार्बन का, फर्स्ट कार्बन में O भी है एंड सेकेंड कार्बन का CH एंड होल स्ट्रक्चर. सो ये जो COC बॉन्ड है ये है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड. नेक्स्ट कमिंग टू एस्टर बॉन्ड. एस्टर बॉन्ड में क्या होता है? न्यूक्लिक एसिड में फॉस्फेट मोइटी जो होती है लिंक्स द थर्ड कार्बन ऑफ वन शुगर ऑफ वन न्यूक्लियोटाइड टू द फिफ्थ कार्बन ऑफ sugar on the succeeding or another nucleotide. Bond between phosphate and hydroxyl group of sugar is an ester bond. Phosphate and hydroxyl group of sugar is an ester bond. यहाँ फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड बोलेंगे, उसके फॉस्फेट और एस्टर ग्रुप जो बनाएगा उसे फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड बोलेंगे. यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड एस्टर ग्रुप है. कैसे? ये कार्बोक्सिलिक एंड है एंड ये अनदर मॉलिक्यूल है. अगर कार्बोक्सिलिक की जगह यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप हो तो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड बनेगा. ये है एस्टर बॉन्ड. हमने पढ़ा पेप्टाइड बॉन्ड एंड ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड. इन सब बॉन्ड्स की वजह से मोनोमर्स कंबाइन करके पॉलीमर्स फॉर्म कर सकते हैं. सो ये था नेचर ऑफ बॉन्ड लिंकिंग मोनोमर्स इन अ पॉलीमर.